अथ श्रे योग वाशिष्ठे, निर्वान प्रकर्णस्य उत्तरार्धे, शट्सप्त तितमस्तर्गह, श्रे वशिष्ठ ववाच, अथ कल्पांत मरुती, बहत्य वधुता चले, बले नाम भोधि कल्लो लैर नवस्या वर्तकारिनी, समुद्रेशु बिमुद्रेशु मरियादोल लंहने घने, अधनेशु धनिश्वं भुदारिद्र्यो पद्रवद्रुते, भूतले भूतले शाम्षवर्जिते, बन्नि भर्जिते, पातालम पि पाताले, गते किम पि कालतह। दिविवा विद्यमानायाम, विशीरने सर्ग वर्ग के, लोके भ्योमगतालोके, शोकव कसि ककुब गणे। कुतोप्याकाशकुहराद्रिप्तदैत्यगनाईव, पुष्करावर्तकामेघास्चक्रुर्गुलुगुलारबं। ब्रह्म विश्फोटितस्वांड, कुध्य विश्फोटनोद्भटं, अन्योन्यास्फालनोद्फाल, मत्तारणव रवाविलं। लोकारणव पुरोदगीर्ण, घनकोलाह लोल्वणं, एतत्कुलाचलसकंध, बद्धोग्ररव घर्गरं। ब्रह्म्हांड शंक जठर, पूरनावर्त मंथरं, स्वर्लोकारोदः, पातालतलतोति, सगुल्मकं। समस्तदूरदिक्भित्ति हेलाहेलन घर्षुलं, महाप्रलयसंपन्नापानकापानतर्षुलं। प्रशित प्रलयाख्येंद्र, मत्तैरावत ब्रिंगितं, आकल्पक्षुप्धमेघाप्धि, निर्हादमिब संभृतं। महाप्रलयसंप्षुप्ध, क्षीरोदमतनारवं, ब्रम्हांडोग्रारघटेस्मिन, बारियंत्रमिव सारवं। अथास्मिन्सतिकल्पाग्नव, स्थितिमेतिकतं घनह, इति भिस्मितवानस्मि, द्रिशं, दिग्नवकेत्यजं। यावन्नाक्वचिदेवात्र, पश्याम्याशाशुकेवलं, तरंति तरलास्फाल, मुल्मुकाशनि ब्रिष्टयह। तेन ज्वलन तापेन, बहु योजन कोटिशु, पदार्था भस्मताम्यांति, दूरे दिक्षु, दशस्वपे। अनंतरम्क्षणाद्व्योम्नि, दूरे हमनुभूतवान, उर्ध्वतह, शेतलंबात, मधस्तादनलोपमं। एतावति नभो मार्गे, दूरे कल्पां भुदाह स्थिताह, यस्तेशा मग्नितापनाम, विशयो नच सद्रिशाम। अथवारुण दिख्भागादाययो, कल्पमारुतह, यस्मिन्स्त्रणबदुयंते, बिंध्य मेरु हिमालयाह, तेन ज्वालाचलाह, प्रांतोड्धीनांगार बियंगमाह, लोलोल्मुकबनाक्रांता, जग्मु रग्निदिशं दृतं। संध्या भ्रसद्रिशा कारास्ते रुरंगार वारिदाह, भ्रेमुर भस्म भराब्राणि, पूतांगार रजान सिखे। सज्वाल भिलसद्वातो दुष्टो नलद्रिशं ब्रजन, हे माद्रे नाम सपक्षानाम नीकं द्रवता मिवो। धराद्रि मंडला भोगे सौम्यांगार भरात्मनी, ज्वाला वलिगने जाते भाते ते जसी भास्वताम। अर्ण वेश्वनलार्ण सुक्वतनोत भालवारिश। बनेश्वस्मृत परनेश। दीप्ताग्नितरुधारिश। ब्रम्हलोकस्थनाथेश। ब्रम्हलोकपुरेश। सांगनाबालवृद्धेश। दग्धेश। निपतत्सुखं। कल्पांतानलपद्मिन्या ब्रम्हाग्रावसरोवरे। ज्वालापल्लवशालिन्याह सवीजायाह सटोल्मुकैह। अनिलात्मसु मूलेश। नागेशुच नगेशुच आपातालं निमगनेश। महत्यंगार कर्दमे। उष्ट्रसैन्यमिवालक्ष्य गतिमनिकटम्नभः आययावंजनश्यामः कल्पांबुदगणः क्वणन। स्थिरकल्पानलज्वाला तुल्यविध्युन्मयाचलह एककोणकविष्रांत सप्तारणवपयो भरह। भित्ति भासुर नीहार भार निर्वार दिक्ततः ब्रम्हांड कुढ्यनिविड मंडला स्फोट पंडितः। कल्पांतक्षुभितां भोदिर वर्तुला वर्त बृत्तिमान। तडिज्यलचरह सार निर्हादह खमिवागतह। मृतो दग्धो निशानाथस्ततो द्विगुणशीतलह। अन्यमाकारमाशृत्य परम्लो कमिवागतह। हेम संभार रूपेण हिमालय मिवाखिलं। जाढ्यस्तं भितनिश्येष जलकाष्ठाचलं दधत। अथ ब्रम्हांड विस्फोत कठिनं घटितांबरं। प्राग दृतोद्भटत उशार काष्ठा ब्रिष्टिही पपातह। अग्निदाह वनाकाष बिद्यु दुन्मेश भीषणा। चतत गडगडा स्फोत स्फुतत ब्रम्हांड मंडला। प्रतितोथितसीतकार शतक्ष्वेडाक्षयारवा। शेतसेकरनीहार भित्तिबंधमयांबरा। रोदो मंडप बैदूरियस्तंभसंभार भासुरेह। धारा सारैर धरा धुरिय शैल शातक शालिनी। धरा चत चता स्फोत स्फुतत दंगार पत्तना। गर्जितोर्जितसंपात पतलो कांतरा कुला। साब भूवात सांगार जगत्गेह बिलासिनी। कृत प्रत्युद्गमा भाष्प श्रियाज्वलनया भुवह। ज्वाला वोल्ललनडंबरमंबरंतद। व्यूधस्थलाप्यदलजाल मिवालमासित। ज्वाला भ्रमत भ्रमर पंति निभास्त दासं। स्थत्र स्फुरच्छिशिर सीकरपक्षपुञ्याह। उद्यत ब्रिहचत चतारव पूरिताशो। भीमो भबत्सलिलदानलसन्निपातह। दुर्वार वैरि विशमो महतां बलानां। संग्राम उग्रईव हेतिहतो ग्रहेतिह। इत्यारशे श्रे वाशिष्ठ महारामायने वालमीजिये। देवदूतोक्त मोक्षो पायेश। निर्वान प्रगर्ने उत्तरार्धे। पाशानो पाख्याने पुष्करावर्त डंबरवर्णनम्नाम शट सप्ततितमस्वर्गह। अथ सप्त सप्ततितमस्वर्गह। श्रे वशिष्ठ ववाच। अथावनिपयस्ते जहा पवनानाम युगक्षये। जाते परमसंक्षोभे बभुवास्मिन्ज गत्रयम। तपिछबि पिनोड्डीति निभभस्माब्रभासुरं। महारणब महावर्त बृत्ति धूम बिवर्तनं। नीलज्वालालबोल्लासहेलाति मिटिमारति। कृत भस्माब्रसंभार पूर्ण लोकांतरांतरं। उच्छलत दीर्घरुत्कारै इच्छमच्छममयात्म गैहि। तूरियमुन्नमदासार विसारि जय घोषणं। ब्रमद्भस्माब्रधूमाब्रम् ब्रिहत्कल्पाब्रसंभ्रमं। बाश्पाब्रबिब्रमोद्ब्रांत। सीकरोग्राब्र बृंदवत। ब्रम्हांड भित्ति भांकार भीषणैर्मातरिष्वनह। प्रसरैरंबरोध्डीन दग्धेंद्रादि पुरोत्करम। जलानला निलोल्लाज स्फुटत कोटि गताश्मनाम। प्रभिघट नतंकारैर्जडी भूताक्षकश्रुति। नवहास्तम्भनिभाबंध धारा नीरंद्र वर्षणैहि करशणैहि कल्पबन्नी नाम। चमच्चम घनद्ध्वनी। गंगातरंगिकायेशाम ताद्रिशैहि सरिताम गणैहि अब्रैरिव नभोभीमैहि पूर्यमाना खिलारणबं। तापिच्च पत्र ब्रिंदस्थ पुष्प गुच्च समोपमैहि तपद्भिररकैरालीड पीठ कल्पाब्रमंडलं। बहद्गिरिसरित्व्यूह शिखरित्वीप पत्तनं। कल्पानिलघनक्षोभ कृत पर्वत कुट्टनं। ग्रहतारागनैरुग्रैर ब्यग्रैर बिग्रह दुर्ग्रहैहि पतद्भिर द्विगुणालातलतामावर्त पातिभिहि। आवहोत्त जलाद्रींद्र संहट्टास्फोर्ट घटितं। महाप्रलयपरियस्त परवतप्रांत कुट्टिमं। गनसी कृत बाश्पाभ्रैहि कल्पाभ्रैर पिमेदुरैहि अंधी कृतार कजालाम्षु तमो निविड मंथरं। विशेरणब सुधापीठ खंडखंडएर गलत्ततेहि। कुईहमानेर लुठच्चैलपतनेहि संकटारणबं। ओर्म्युद्य दुपलच्चिन घनैर घेस्मरमारूतैहि समुद्र घोषैर निर्गात गंभीरैर भग्न दिक्ततं। ब्रम्हांड कुध्यक्रोडाग्र कुटकैहि कटुटांकृतैहि कल्पाभ्रविटपास्फोतैर घटितै कारणवारती। स्वर्ग पाताल भूर्लोक खंडखंडईर बिमिश्रितैहि यथा स्वभाबं तिष्ठद भिर्मरू बुधनैर बृतांबरं। मृतार्ध मृत दगधार्ध दगधांगैर देवदानवैहि अन्योन्यदर्शनाद वात वेलितैर ब्रामिता युदं। कल्पांत पबनोद भ्रांत इर लोकांतर जरत्रिनैहि आरबधार जुनबात आख्यास्तंभ मुद्भूत भस्मभिहि कुईह मान शिलाजाल प्रहार बिलुठत तटैहि पतल्लो कांतरैहि स्फार दुष्काल कटुटांकृतं। बातोद भ्यूह गिरिब्रात गुहा भांकार भासुरं पतद्विर भिहिता वर्त लोका पाल पुरे पुरेहि कृत करकश निर्हादैर सुरैरिव मारुतैहि कुईह मान बनभ्योह प्रोत बातायनेर भृतं। पुरमंडल दैत्याग्नि सुरनाग विवस्वतां। निकुरंबं दधत्व्योम्नि मशकानामि बोच्यं। नश्यन नगवरा भोगैर भागैर भगन सुरालयेहि आवर्त घर्गरारावैर जलमूर्ध्वमधो नलं। कुर्वज्यलाद्रिनिष्पेशैर दिक्पालपुरकुटनं। निपतत्देवदैत्येंद्र सिद्धगंधर्वपत्तनं। कुट्टनं पर्वताधिनाम् प्रशान्तांगार रूपिनाम् वातै कुर्वत्पदार्थानामसारं रजसामिवो। पुराण्यमरदैत्यानाम् ब्रमद्भित्ति निशातयत् रत्नैहि खन खनायंति पयाम् सेव पयस्वताम् पूरणांबरं पतल्लोक लोक सप्तक मंदिरेहि चक्रा वृत्या भ्रमद्रूपैरमरेहि सागरेहि रिवो। दीनोड्डीनैहि परिवृतं विचलद्वात वेल्लितैहि दगधा दगधैहि पदार्थैहि खे शेर्ण परण गणैरिव। हे मस्फटि कवई दूरिय सुसार मनि मंदिरेहि दिवह पतद्विरा केरण मुद्य जण जण स्वनेहि उत पेतुर धूम भस्माब्दाह पेतुर वारा पुरोत कराह उन्ममज्युस्तरंग उगा ममज्युर भूतला द्रयह आवर्त घर्गरारावा मिथो बिदलनो अध्यताह जुगूर्ण रर्णवाकेर्ण पर्णवत प्रऊध पर्वताह क्रंदच्ष्टामरगणं चलत्सजीव भूतकं ब्रमत्केतुषतोत्पातं दुस्प्रेक्ष्यमभवज्यगत। मृतार्ध मृतया भूतसंतत्या निललोलया अभूनिरंध्रमाकाशं जीर्णपर्णसवर्णया जगदासेत्पतच्ष्रिंग स्थूलधार उग निर्भरं बहद बहद गिरिपुरव बात पूर्ण सरिच्छतं शाम्यच्चम शमाशब्द शतशाख हुताशनं चलावधि वलनांदोल लोल शैलल सततं त्रेनराशि सरिन्याय मिष्रद्वीपार्ण वोत्कतं अत्यंत दूरचित्व्योम शनज्वाला सहावनं वर्षशाम्यदृताशोथ भस्मामोध पतत्सुरं भूत पूर्वजगत भूतं परिभिस्मृत सर्गकं निरर्गलोल्ल सन्नादं सर्गलोप शमक्रमं सर्गलोपोल्ल सच्छेशं सर्गलोप विवर्जितं अनारत विपरियासकारि मारुत निर्बृतं बीजराशिरिवाजस्रं पूर्यमानं पुनहां पुनहां कुल्मकान्योन्यनिष्पेश बन्निचूर्ण सुवर्ण जैहि रजोभिर विप्रितैरहेम कुट्टिमाकाश कोटरम् भूमंडल ब्रिहत खंडैर भ्रष्टैहि सद्वीप सागरेहि पूर्ण सप्तम पातालं लुठत पातालमंडलेहि आसप्तम सुतालांत मामही इतल पर्वतं आभ्योमै कार्ण वीभूतं पूर्णं प्रलय वायुभिहि एकार्ण वोथ बब्रिधे शनैशी ग्रम सरिच्छतैहि भुवने जलकलोलेहि कोपो मूर्खाश ये यता मुषलो पमया पूर्वं ततहस्तंभ निभांगया ततस्तालत दुमाकार धारया सारसारया ततो नदी प्रवाहोग्र जलपाताईक पातया सप्तद्वीप महापीठ सममे दुरमे घया वन्हिर विदाह कृत्द्रिष्ट्या शममभ्यायय यूतता शास्त्र सज्जन संगत्या गाध मापत्पदम्यता उर्ध्वाधरस्त परिबृत्त पदार्थ जात मन्तह कनैहि खन खनायित शैलमज्यम् ब्रम्हांड कोटरम भूद बिधुरम कुवाल लीला बिलोलमिब बिल्वफलम विशुद्धम् इत्यार्षे श्रे वाशिष्ठ महारामयने वालमी किये देवदूतोक्त मोक्षो पायेशु निर्वान प्रकरने उत्तरार्धे पाशाणो पाख्याने पुष्करावर्त ब्रिष्टि भी सन्नुल जगद्वर्ण नम्नाम सप्त सप्त ती तमस्तर्गह अब आगे इस योगवाशिष्ठ महारामयन के निर्वान प्रकरने के उत्तरार्ध के छियत्तर और सतत्तर में सर्ग में प्रलयकाल के मेगों के द्वारा भयानक ब्रिष्टि होने से एकारणव की ब्रिद्धी तथा प्रलयागनी का बुझ जाना इस विशे को लेकर बहुत ही सुन्दर वर्णन किया गया है श्रे बशिष्ट जी कहते हैं फेर गुनन्दन जब भूमंडल और पर्वतों का समूह का विस्तार अंगार राशी से भर गया और सर्वत्र ज्वाला मालाओं का समूह चा गया और द्वादश सूरियों का तेज सुष्पष्ट रूप से प्रकाशित होने लगा और जब ब्रह्म रूपी प्रस्तर रहित सरोवर में ज्वाला रूपी दलों से शुषोभित एबं चिनगारी रूप केसरों एबं उल्मुकों से युक्त प्रलयागनी रूपी कमलिनी के बायू प्रधान सर्प एबं पर्वत रूप मूल पाताल तक महान अंगार रूपी कीचण में मगन हो गए तब आकाश को संचरण के योग्य देख कर मशक में पानी ढोने बाले उटों की सेना के समान कलपान्त कालिक संबर्तक नामबाले मेगों के समूह जो काजल की भाती काले थे और गर्जन तर्जन करते हुए निकट ही दोड़ कर आ गए और फिर तो वहाँ प्रबल प्रचंड धार ब्रिष्टी होने लगी आकाश में बज्जर की कठोर गड़गड़ा हट सुनाई देने लगी मानो सारा ब्रभांड फूटा और फटा जा रहा हो जैसे दावा अनल के प्रज्जुलित होने पर सारे बन में भीशन लपटें चा जाती है उसी प्रकर आकाश रूपी बन में बिद्युत का प्रकाश चा जाने के कारण वह वर्षा बड़ी भयावनी जान पड़ती थी प्रित्वी चट-चट शब्द के साथ तूटने लगी और उसकी अंगार राशियां फुट-फुट कर बुझने लगी मेगों की गरजनाओं के साथ ही बढ़ती हुई गोर बिष्टी से लोक-लोकांतर धराशाई होने लगे अंगार युक्त जगत रूपी गेह में बिलास करने वाली वह बिष्टी धर्ती की ज्वाला रहित बाश्प शोभा से सत्कृत हुई उस शोभा ने प्रकट होकर मानो सखी की भाती उसकी आगवानी की स्वागत किया तदनंतर जब प्रित्वी, जल, तेज और वायू इन चारों महाभूतों में परम विख्षो भूत्पन हो गया तब उस महाप्रलाई की वेला में तीनों लोक ऐसे जान पड़ते थे मानो तमाल के बन उड़ रहे हों सारी त्रिलो की भस्म मेग, धूम मेग, महा कलपांतकारी मेग, बाश्प रूपी मेग तथा उपर चाय हुए जलकन रूपी मेग, इन पांच प्रकार के मेगों से आच्छादित हो रही थी आकाश में लगातार खंबों के समान मोटी मोटी मूसलधार बिष्टी हो रही थी कलपांतकाल की आग को बुझा देने वाली उस अंधा धुंद वर्षा से ढम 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 ऐसी घनी घोर अवाज हो रही थी ढम ढम की ध्वनी से सारा वातावर्ण परिपूर्ण हो गया था उस समय सारे समुद्र नदियों के समुहों द्वारा जिन में गंगा एक छोटी सी तरंग जैसी जान पड़ती थी ऐसी अनेक नदियों के द्वारा समुद्र भरे जा रहे थे आकाशवर्ती भयानक मेगों की भाती ही वे सरिताएं भी अपनी अपनी जल राशी से समुद्रों को परिपूर्ण कर रही थी पर्वतों का आधार पीठ भूतल जीर्ण शीर्ण होकर खंड खंड हो चुका था इसलिए उन पर्वतों के तटप्रांत गल गए थे इधर उन्हें प्रलेकाल की वायू उड़ा रही थी इस अवस्था में उन लुड़कते हुए पर्वतों के गिरने से संसार के सारे समुद्र उनके द्वारा संकेरण से हो रहे थे समुद्र की तरंगों द्वारा उपर फेके गए प्रस्तर खंडों से बादलों को छिन भिन कर देने वाली प्रले वायू समुद्र की गर्जना के समान भीशन एबं गंभीर घोश करती हुई त्रिलोकी की सारी दिशाओं के तट प्रांत को नश्ट भ्रष्ट किये दे रही थी प्रचंड वायू के टकराने से परवत समुहों की गुफाओं में जो भाएं भाएं की आवाज उठ रही थी उससे सारा संसार व्याप्त हो गया था लोकपालों के नगर जोंके खाखा करके चक्कर काटते हुए सब और गिर रहे थे बड़े बड़े परवतों के बिस्तृत भाग भी नश्ट हो गये थे उस समय धूम और भस्म के बादल परकट होने लगे पानी की बाड से जनपद और नगरों के समूह धराशाई होने लगे उची उची तरंगें उठने लगी और भूतल तथा परवत डूबने लगे भवरों में पड़कर घर घर ध्वनी करने वाले और आपस में टकरा कर एक दूसरे को विदीर्ण कर देने के लिए उद्यत उचे उचे परवत समुद्र में बिखरे हुए पत्तों के समान चक कर काट रहे थे घूमते हुए सेक्णों धूम केतुओं के उत्पात उठ रहे थे इस से इस जगत की ओर देखना अत्यंत कठिन हो गया था साथ में पाताल तक का सारा संसार अपने स्थान से चुत हुए द्वीपों और सागरों सहित भूमंडल के बड़े बड़े खंडों और लुड़कते हुए अन्य पाताल मंडलों से पूर्ण भरा हुआ जान पड़ता था नीचे साथ में पाताल तक मध्यमें भूमंडल एबं परवतों तक और उपर आकाश मंडल तक एकार्नव बना हुआ था सारा जगत प्रले बायु से परिपूर्ण हो रहा था पूर्ध्वाधरस्थ परिवृत्थ पदार्थ जात मंतक कणैहि खणखणायित शैलमज्यम् ब्रह्मांड कोटरम भूद बिधुरम कुबाल लीला बिलोलमिब बिल्वपलम विशुद्धम् प्रण करने